अस्सलाम वालेकुम। मौसमी खुशक खांसी से आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये सर्द मौसम में पैदा होने वाला एक आम आर्ज़ है और इसके लिए आपको सिर्फ बदन को थोड़ी हरारत पहुंचानी है और इम्यून सिस्टम को मजबूत करने की कोशिश करनी। अक्सर लोग खांसी का शिकार हो जाते हैं और परेशानी की बात नहीं है कि ये मतलब भी नहीं है कि आपको इसका इलाज नहीं करना, क्योंकि अगर इसे बर वक्त हम ठीक नहीं करेंगे तो ये परेशान कुन सूरत हाल इख्तियार कर सकती है। तो मैं कुछ तदाबीर आपके सामने रखना चाहूँगा जो खांसी से निजात के लिए आपकी बहुत ही मुआविन साबित होंगी और बड़ी तेज़ी के साथ इंशाल्लाह आप खांसी से निजात पा सकेंगे। अदरक के 2 छोटे टुकड़े 1 गिलास पानी में पकाएं। अच्छे तरीके से उन्हें पकाने के बाद शहद के साथ मीठा करके ये कावा इस्तेमाल करें दिन में 2 मरतबा। 1 चम्मच शहद, खालिश शहद, उसमें 3 से 4 कतरे लीमू का रस निचोड़ें और थोड़ी सी बारीक पिसी हुई दारचीनी डालें, यानी दारचीनी पाउडर, और इसे पी लें। 1 कप नीम गर्म दूध में 1 टीस्पून हल्दी अच्छे तरीके से मिक्स करके पी लें। 1.5 कप सादा पानी लें और उसमें 1 चम्मच अलसी के बीज डाल दें। इसे अच्छे तरीके से पकाएं। जब आधा कप पानी खुश्क हो जाए और 1 कप पानी बाकी रह जाए, इसे निथार लें और इस पानी को शहद के साथ मीठा करके इस्तेमाल करें। मुरब्बा आंवला सुबह शाम 1 पीस और साथ थोड़ी सी किशमिश खुशक खांसी का बेहतरीन इलाज है। ये जो बिल्कुल सादा सी नज़र आने वाली कुछ तरकीब मैंने आपके सामने रखी हैं, ये साल हर साल से मौसमी खुशक खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, करवाई जाती हैं और इनके भरपूर असरात हैं। इसके साथ साथ गाजर और पाइनएप्पल का जूस भी मौसमी खुशक खांसी का बेहतरीन इलाज है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी इंशाल्लाह। इन तरकीब में से जो आपको आसान लगती है वो आप इख्तियार करके फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। और अगर आपको खुशक खांसी बहुत तकलीफ़ से आती है तो मैं रेकमेंड करूँगा आप साथ बाज़ार से अशरफ का लंगज़ोल सिरप ख़रीद लें। लंगज़ोल यह खुशक खांसी के लिए बेहतरीन दवा है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा पहुंचाने में आप भी अपना किरदार अदा कर सकें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह कोई मुफीद वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।